हेलो एंड वेलकम फ्रेंड्स, मेरा नाम है इंतज़ार और आप देख रहे हैं गेट क्लास मैक। आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे डिफरेंट साइकिल का हीट एडिशन और हीट रिजेक्शन, मतलब कौन सा थर्मोडायनेमिक्स प्रोसेस पे उसका हीट एडिशन होगा और हीट रिजेक्शन होगा। आज की इस वीडियो में हम यही डिस्कस करने वाले। ये काम किसी भी कम्पिटिटिव एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। तो फ्रेंड्स, आपसे रिक्वेस्ट है ये वीडियो आप कंप्लीट देखें ताकि आपको क्लियरली अंडर 5 से 7 साइकिल है उसको अच्छे से याद कर ले, ताकि किसी भी कम्पिटिटिव एग्जाम में आप बैठेंगे अक्सर आ ही जाता है। ये छोटा एसएससी जेई हो गया, ये सब गेट में भी कभी आया था, ऐसे नहीं, गेट में भी बहुत बार आया हुआ इस पर प्रॉब्लम है। तो फ्रेंड चलिए स्टार्ट करते हैं, उसको देखते हैं कौन कौन सा साइकिल है, उस पर कौन सा प्रोसेस पे हीट एडिशन होता है और हीट रिजेक्शन होता है। बस यही देखना है इस टॉपिक में। बहुत सिंपल टॉपिक है, बहुत छोटा वीडियो बनेगा, लेकिन ये बहुत इंपॉर्टेंट है। तो आपसे रिक्वेस्ट है कि आप ये वीडियो कंप्लीट देखें। तो फ्रेंड चलिए स्टार्ट करते हैं। तो देखते हैं ये अपना, इसमें एक टेबल बना लिया ऑलरेडी हम, पहले उस पर देख लेंगे ऊपर से। देखो सबसे पहले ऑटो साइकिल का आपको उम्मीद है, ऑटो डीजल ये डबल, इतना तक तो आपको पता ही होगा। देखो ऑटो साइकिल का हीट एडिशन क्या होता है, कांस्टेंट वॉल्यूम पे होता है। क्या होता है, कांस्टेंट वॉल्यूम पे। और हीट रिजेक्शन क्या होता है, कांस्टेंट। हीट एडिशन और हीट रिजेक्शन बहुत कांस्टेंट वॉल्यूम पे होता है। ऑटो साइकिल में तो पेट्रोल साइकिल, इसीलिए इसको कांस्टेंट वॉल्यूम साइकिल भी बोलते हैं ऑटो साइकिल को। तो नेक्स्ट देखते हैं अब डीजल साइकिल में देखो हीट एडिशन क्या होता है, कांस्टेंट प्रेशर पे, लेकिन रिजेक्शन क्या होता है अक्सर देखो कांस्टेंट वॉल्यूम पे। आपको आपको पता होगा कि देखो हीट रिजेक्शन जो तो मैक्सिमम जितना भी साइकिल है 80% साइकिल में क्या होता है, हीट रिजेक्शन क्या होता है, कांस्टेंट वॉल्यूम पे ही होता है। उसके बाद देखते हैं तीसरा, देखते हैं डबल साइकिल में क्या होता है, हीट एडिशन दोनों प्रोसेस पे होता है, कांस्टेंट वॉल्यूम एंड कांस्टेंट प्रेशर। फिर हीट रिजेक्शन कांस्टेंट वॉल्यूम। तो ऑटो हो गया, डीजल हो गया, डबल, तीनों में हीट रिजेक्शन प्रोसेस आपको क्या होता है, कांस्टेंट वॉल्यूम पे होता है। लेकिन एडिशन में क्या है, ऑटो में कांस्टेंट वॉल्यूम, डीजल में कांस्टेंट प्रेशर, डबल में कांस्टेंट वॉल्यूम, मिक्स होता है दोनों, कांस्टेंट वॉल्यूम एंड कांस्टेंट प्रेशर। अब देखते हैं चौथा साइकिल आपको देखना है कार्नोट साइकिल, ये बहुत इंपॉर्टेंट साइकिल है। ये सिंपल है, इसमें क्या होता है, दोनों हीट एडिशन और हीट रिजेक्शन दोनों में क्या होता है, कांस्टेंट टेम्परेचर पर होता है। आसानी इसको याद कर सकते हैं आप। उसके बाद होता है ब्रेटन साइकिल भी इंपॉर्टेंट, पावर प्लांट के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। पावर प्लांट हो गया, आरएसी में हो गया, ये दोनों इंपॉर्टेंट। तो इसमें क्या होता है, हीट एडिशन भी प्रेशर कांस्टेंट पे होता है, हीट रिजेक्शन भी प्रेशर कांस्टेंट पे ही होता है। मतलब दोनों हीट एडिशन और रिजेक्शन कांस्टेंट प्रेशर पे ही होता है। और देखते हैं पाँचवा में आप स्टर्लिंग साइकिल। देखो स्टर्लिंग साइकिल में क्या होता है, हीट एडिशन कांस्टेंट वॉल्यूम पे और हीट रिजेक्शन कांस्टेंट वॉल्यूम पे, इसमें भी सेम ही है। उसके बाद अपना नेक्स्ट है इरिक्शन साइकिल में क्या होता है, इरिक्शन और ब्रेटन सेम। अगर आप कभी देखो इसमें आपको ब्रेटन में क्या होता है, प्रेशर कांस्टेंट पे हीट एडिशन होता है, हीट रिजेक्शन भी प्रेशर कांस्टेंट पे होता है। इरिक्शन में भी सेम होता है। अगर कभी भूल गए आप कि इरिक्शन में क्या था, तो आप या तो फिर बी किए होंगे या बी टेक किए होंगे, इन दोनों में। तो बी अगर किए होंगे तो बैचलर ऑफ इंजीनियरिंग याद करना है यहाँ पे, बी से ब्रेटन, ई से इरिक्शन। तो यहाँ से आप याद कर सकते हैं इसको ईजी से। तो यहाँ से हो गया बी से आप इरिक्शन में क्या होता है, कांस्टेंट प्रेशर और कांस्टेंट बहुत होता है, हीट एडिशन और रिजेक्शन कांस्टेंट प्रेशर पे, और ब्रेटन पे भी सेम होता है। फ्रेंड्स, मैं उम्मीद है कि आपको वीडियो पसंद आएगा। तो फ्रेंड्स लाइक और कमेंट तो बनता है, और अगर अभी तक आपने मेरे चैनल सब्सक्राइब नहीं किए तो फ्रेंड्स इसे भी आप कर लें। तो आप इसे याद कर लें, अक्सर एग्जाम बहुत हेल्प मिलेगा। ये छोटा वीडियो है लेकिन बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट इसमें रखा हुआ, बहुत इंपॉर्टेंट। अगर इतना आपको याद है, बहुत सारा साइकिल कभी कभी बहुत सारे इंटरव्यू में ऐसे ही पूछ देता है कि बता दो किसी भी, तो ये साइकिल आप इतना ही कर लिए या तो बहुत है। ऑप्शन में भी ऐसा देगा तो यहाँ से आप चूज़ कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं अगर इतना याद कर लेते हैं तो।